देखो बच्चों, ये है हमारा ट्रक। हमारा ट्रक अब मटेरियल लेने के लिए तैयार है। देखो अब इसमें हम मटेरियल भर देते हैं। वाह, देखो हम मटेरियल भर रहे हैं। वाह, हमने भर दिया मटेरियल। चलो चलते हैं आगे। अरे नीचे मिट्टी डाल देते हैं। देखो हमारा ट्रक कैसे मिट्टी डाल रहा है बच्चों। वाह, देखो कैसे मिट्टी डाल रहा है हमारा ट्रक। वाह, देखो कंप्लीट हो गया, हमने मिट्टी डाल दिया है। अब हम चलते हैं आगे। अब इसमें हम हमारा जो मटेरियल भर के लाए थे वो डाल देते हैं। वाह, ये भी डाल दिया हमने। चलो अब चलते हैं आगे। अरे हमारा ट्रक गंदा हो गया, इसको क्लीन कर देते हैं। देखो हम ऐसे कैसे क्लीन कर रहे हैं बच्चों। वाह, अब इसको पानी से साफ कर देते हैं। अरे ब्रश से साफ करेंगे पहले इसको। देखो हमारा ब्रश कैसे साफ कर रहा है हमारे गंदे ट्रक को। अब इसको पानी से धो देते हैं। वाह, देखो कैसे पानी से धो दिया हमने, इसको क्लीन कर दिया है। देखो हमारा ट्रक क्लीन हो गया। अरे चलते हैं आगे। अरे वाह, देखो ये हमारी क्रेन आ गई है। हम क्रेन को रेडी कर लेते हैं। देखो हमारी क्रेन कैसे बच्चों रेडी हो रही है। वाह, इसमें क्रेन का ऊपर का पार्ट लगा देते हैं, इसमें नीचे का पार्ट लगाते हैं बच्चों। वाह, हमारी क्रेन रेडी हो गई। चलो चलते हैं आगे की तरफ। अरे हमारा तो पेट्रोल खत्म हो गया। चलो बच्चों अपनी क्रेन में पेट्रोल फिल कर देते हैं। वाह, देखो कैसे पेट्रोल भरा जा रहा है। वाह नाइस, देखो कैसे पेट्रोल भर रहे हैं हम। अरे पेट्रोल भर गया। चलो टंकी हमने फुल कर दी है। अब चलते हैं आगे की तरफ। अरे वाह, देखो हम क्रेन से अपनी ट्रेन की पटरियां लगा देते हैं। देखो ट्रेन की पटरियां कैसे लग रही हैं। वाह, अब क्रेन की हेल्प से हम पटरी को उठाएंगे और नीचे रख देंगे। वाह, देखो कैसे पटरियां रख रहे हैं हम। अरे वाह, अब आगे चलते हैं और फिर पटरियों को उठाते हैं और नीचे रख देते हैं। देखो कैसे हमारी क्रेन पटरी को उठा के सेट कर रही है पटरियों को। वाह नाइस, हो गया। चलो चलते हैं आगे की तरफ बच्चों।